अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे चैनल शिफा मेडिकल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त फैज मोहम्मद नौमानी आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद है दोस्तों आपकी जिंदगी खुशहाल गुजरती होगी। उसी खुशहाल जिंदगी को और खुशहाल बनाने के लिए हम छोटे छोटे आसान घरेलू इलाज बताते रहते हैं ताकि इससे आपको काफी हेल्प मिल जाए। उम्मीद है कि हमारा काम आपको जरूर पसंद आता होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। अगर पहली बार हमारा चैनल देख रहे हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नाज़रीन, आज की टॉपिक की अगर बात करूं तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो छोटे बच्चों की खांसी का इलाज, यानी जो बच्चे जिनकी उम्र 6 महीने की होती है या 12 महीने की होती है। तो जैसा कि ठंडी की मौसम है तो जल्दी उनको सर्दी लग जाती है और सर्दी में से मतलब उनको खांसी होने लगती है। तो जब भी छोटे बच्चों को खांसी हो तो उसका खास ध्यान रखने की हमें जरूरत है, क्योंकि छोटे बच्चों के जो फेफड़े होते हैं वो नाजुक और नरम होते हैं। बच्चे आसानी के साथ बलगम को बाहर नहीं निकाल सकते। इस वजह से बलगम उनके फेफड़ों में जमा होता है और छोटे छोटे सुराखों में जमा होकर फिर उसको सांस लेने में बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो जाती है, जिसे हम दमा की बीमारी कहते हैं। यानी जो बच्चा आसानी से बलगम बाहर नहीं निकाल सकता, इस वजह से फेफड़ों में बलगम जमा होता है, फिर उसको सांस लेने में दिक्कत होती है, जिसे हम दमा की बीमारी कहते हैं। तो जब भी छोटे बच्चों को अगर खांसी हो जाए या सर्दी हो जाए तो उसको ध्यान रखने की जरूरत है। तो ठंडी के मौसम में ये ज्यादातर होता है कि 3 महीने के बच्चे को या 6 महीने के बच्चे को या 2 साल के भी बच्चे को अगर खांसी वगैरह हो जाए तो ये मैं आज जो आपको एक आसान इलाज है, किताबी इलाज है बताऊंगा। बिल्कुल घरेलू इलाज है, हम आसानी से, कोई मुश्किल इलाज नहीं, आसानी से घर पर कर सकते हैं। सबसे पहले इसका ध्यान रखा जाए कि जब भी बच्चे को सर्दी हो तो ठंडी की मौसम हो तो उसको मतलब गर्म कपड़ों में रखा जाए, उसके ऊपर गर्म स्वेटर वगैरह पहनाया जाए। इसके अलावा विक्स मलम की या और कोई आयुर्वेदिक जो अच्छा सा मलम हो वो आप डायरेक्ट बच्चे के छाती वगैरह पर मालिश ना करें, बल्कि उसको पानी में नीम गरम, हल्के गरम गुनगुने पानी में आप उस विक्स को मिला दे। फिर उसको धीरे धीरे आसानी से बच्चे के छाती वगैरह पर, सीना वगैरह पर धीरे धीरे आप उसको मसाज करें, मालिश करें और पूरे बदन पर आप मालिश करें। ध्यान रखें कि उसको, बच्चे को ठंडी के मौसम में गर्म कपड़े में ही रखें, गर्म कपड़े से बाहर न निकाले। और एक बात का ध्यान रखने की जरूरत है कि कब्ज न होने पाए, यानी बच्चे को ऐसी गिजा खिलाए कि बच्चे को कब्ज न होने पाए। कब्ज होगा तो बलगम आसानी से बाहर नहीं निकलेगा। अगर कब्ज न होगा तो बच्चे को जो बलगम होगा वो आसानी से निकल जाएगा, लेकिन शर्त यह है कि बच्चे को कब्ज न हो। अब जो मैं आपको इलाज बताने जा रहा हूं बिल्कुल आसान इलाज है। ये जो मैंने आपको बातें रखी, जो बातें बताई, इसको ध्यान में रखकर हमको इलाज करना है। इलाज बिल्कुल आसान इलाज है। ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हो जिसको काकड़ा संगी कहती है, इसके बहुत से फायदे हैं। ये पंसारी के दुकान पर आपको मिल जाएगा आसानी से, गांधी की दुकान जिसको कहते हैं। आप उसको ज्यादा भी खरीद ले, लेकिन मैं जो इलाज बता रहा हूं उसमें 1 ग्राम आप उसको बारीक हल्का पीस ले। उसके बाद आपको जो शहद लेना है, शहद अच्छा होना चाहिए, देसी हो तो अच्छा है, वरना किसी भी कंपनी का, अच्छी कंपनी का चलेगा। तो 6 ग्राम शहद ले लीजिए और 1 ग्राम काकड़ा संगी, और दोनों को मिला लीजिए और आप इसको 4 खुराक बना लीजिए, यानी 4 हिस्सा आप इसको कर लीजिए। और हर 6 घंटे में बच्चे को ये आप शहद के साथ जो काकड़ा संगी मिला हुआ है ये बच्चे को आप चटाइए। इंशाअल्लाह ताला कफ होगा वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा और बच्चे को खांसी से राहत मिलेगी। ये जो मैंने आपको इलाज नुस्खा बताया है, ये 4 खुराक कीजिए और हर 6 घंटे में खुराक दीजिए। ये आपकी मतलब 2 दिनों की खुराक हो गई। इससे भी अगर ज्यादा की जरूरत हो तो और भी आप बना सकते हैं। ये जो मैंने आपको नुस्खा बताया ये एक बच्चे के लिए बताया, ज्यादा बच्चों के लिए आप बनाते हो तो इससे ज्यादा भी बना सकते हैं, कोई बात नहीं। इसके अलावा जो मैं आपको एक और इलाज बता दूं, सितोपलादी चूर्ण, ये आपको आयुर्वेदिक की दुकान पर या पंसारी की दुकान पर भी आसानी से मिल जाएगी। ये आपको घर पे रखना चाहिए। सितोपलादी जो चूर्ण होता है ये बड़ों को भी खांसी में काम आता है, छोटों को भी आता है। अब छोटों को जब देना हो तो सिर्फ एक ही रत्ती, थोड़ी सी एक रत्ती 1 चम्मच शहद के अंदर मिलाकर आप उसको बच्चों को चटाइए। ये दूसरा इलाज बता रहा हूँ। पहला इलाज करते हो आप तो दूसरा ना करें। अगर वो मतलब मुश्किल लगे
तो ये इलाज भी कर सकते थे। सबसे तो पलादी चूर्ण यानी खांसी की बीमारी में, दमा की बीमारी में बहुत बेहतरीन है, बड़े लोग भी इसको पीते हैं। सबसे तो पलादी जो चूर्ण है इसका सिर्फ एक ही रत्ती थोड़ा सा आप शहद में मिलाकर ये भी बच्चों को चटाइए, इंशाअल्लाह ताला इससे भी खांसी में बहुत राहत हो जाएगी। नाजरीन, दो नुस्खे जो आपको बताए हैं दोनों किताबी नुस्खे, अगर दवाइयों से भी फर्क न पड़ता हो तो इंशाअल्लाह ताला इन नुस्खों पर अमल कीजिए। अगर इन नुस्खों पर अमल करेंगे तो दवा पीने की भी जरूरत नहीं, आपका काम आसानी के साथ हो जाएगा। नाज़रीन, उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर कीजिए। आपकी कोई दरख्वास्त हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, या आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अगर पहली बार हमारा चैनल देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। आज के लिए इतना ही, मिलते एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।